राजू एक गरीब लड़का था जो हर दिन स्कूल के बाद चाय की दुकान पर काम करता था। वह पढ़ाई में बहुत अच्छा था, लेकिन पैसे की कमी के कारण मुश्किलों का सामना करता था। उसने दिन रात मेहनत की और पढ़ाई जारी रखी। बोर्ड परीक्षा में उसने टॉप किया। गांव वाले गर्व से उसे देखने लगे। एक दिन एक बड़े अफसर ने उसे स्कॉलरशिप दी और उसकी पढ़ाई की जिम्मेदारी ली। राजू ने आगे चलकर एक बड़ा अफसर बनकर अपने गांव का नाम रोशन किया। यह कहानी हमें सिखाती है कि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर लें।